शिरपूर शहरातील नियोजित कृष्ण इस्कॉन मंदिराचे भूमिपूजन सोहळा सर्व मान्यवर व इस्कॉन भक्तांच्या उपस्थितीत उत्साहात पार पडला आंतरराष्ट्रीय कृष्ण भावना मृतसंघ इस्कॉन शिरपूरच्या वतीने शहरामध्ये भव्य असे कृष्ण मंदिराचे भूमिपूजन व उद्घाटन सोहळ्यासाठी नाशिक इस्कॉनचे प्रेसिडेंट श्रीमान शिक्षाष्टकम दास यांच्या हस्ते करण्यात आले नाशिक इस्कॉन मंदिरातील गुरुकुलचे बालगोपाल विद्यार्थी यांच्या हस्ते यज्ञपूजा करण्यात आली वास्तुविज्ञ पूर्णाहुती प्रवचन कीर्तन भूमिपूजन व सर्वांना महाप्रसादाचे वितरण करण्यात आले शहरातील लखापाटील नगर योगविद्याधाम शिरपूर या ठिकाणी हा भूमिपूजन सोहळा पार पडला यावेळी श्री राजगोपाल भंडारी आबासाडुंके मोहन पाटील मनुदादा योगेश भंडारी निशांत रंदे वासुदेव देवरे भूपेश अग्रवाल कीर्तीसेठ गोयल गोपाल भंडारी रजनीश ब्रह्मा भट कैलासचंद्र अग्रवाल राजेंद्र अग्रवाल गोपाल अग्रवाल डॉ पितांबर दिगोरे आदी मान्यवर उपस्थित होते भूपेशभाई पटेल यांनी मंदिर निर्माण कार्यासाठी भ्रमणध्वनीवरून शुभेच्छा देऊन सर्वतोपरी सहकार्य करण्याचे आश्वासन केले व मंदिर निर्माण कार्यासाठी शुभेच्छा दिल्या यावेळी शहरातील सर्व पदाधिकारी नगरसेवक सरपंच उपसरपंच सामाजिक कार्यकर्ते आध्यात्मिक गुरु वर्य व सर्व समाजातील बांधव मान्यवर उपस्थित होते छोटीशी भूमी मे आज कुछ एक भूमिपूजन हुआ है और चंद्र शिरपुर के चंद जो आप रहवासी हैं आप लोग एकत्रित हुए हैं परंतु आप लोगों को पता नहीं होगा कि आप लोग जो आज के इस कार्यक्रम में भाग लिए हो जैसे कि जब महाभारत का युद्ध वो चल रहा था तो महाभारत के युद्ध में हालांकि अर्जुन युधिष्ठिर पांडव ये सब तो मुख्य भूमिका निभाए धर्म की स्थापना के लिए परंतु हमारे ग्रंथों में बताया गया है कि पांडव सेना तो छोड़ दीजिए वहां पर कवरों की जो सेना थी और उनके जो सैनिक थे दुर्योधन के पक्ष के जो सैनिक थे उनका भी उद्धार हुआ और उनका उद्धार कैसे हुआ क्योंकि वो भगवान श्री कृष्ण का साक्षात दर्शन करते हुए वो अपने प्राण छोड़ तो ये बताया गया है कि यदि कोई प्रतिकूल भाव से भी वहां पर था उपस्थित उसका भी उद्धार हुआ तो सोचे कि जो अनुकूल भाव से धर्म की स्थापना के लिए भगवान श्री कृष्ण के ध्वज के नीचे लड़ रहे थे उनका तो क्या कहना जैसे कि आज आप लोग सब यहां पर एकत्रित हुए हैं अनुकूल भाव से बहुत सुंदर मैंने उधर एंट्री पर वो पढ़ा अयोध्या में राम शिरपुर में श्याम बहुत सुंदर बहुत सुंदर ये उद्गार है देखिए जो मैंने अभी कहा